फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल सोनम ब्लॉग। गाइस, बहुत दिनों से सिलवट्टे पे मसाला पीस के मेरा हाथ सिलवट्टे जैसा हो गया है, तो इसीलिए हम लोगों ने फिलिप्स का मिक्सर ग्राइंडर लिया है जिसका हमें अनबॉक्सिंग करना है। तो आइए और आप भी हमारे साथ मजे लीजिए अनबॉक्सिंग का। तो गाइस, बॉक्स को बचा के काटना होता है क्योंकि हमें बॉक्स यूज भी करना है दोबारा शिवांग का खिलौना रखने के लिए। दिक्कत क्या तुम लोग मिक्स मैच करके क्या कर रहे हो? हम दोनों मिक्स मैच करके वीडियो बना रहे हैं और ये जाएगा YouTube चैनल पे हमारे। ये वारंटी का 5 इयर्स। सुनो पहले लड़ लो। और ये निकल गया मिक्सर ग्राइंडर। और एक ये है जार। ये सबसे छोटा जार है, ये बीच वाला जार है, मीडियम साइज का। और ये सबसे बड़ा जार। और ये हमें मिला है एक एक्स्ट्रा जूसर मिक्सर। इसमें हम बनाएंगे जूस, मैंगो का जूस, बनाना का जूस, करेले का जूस। अपने हेल्थ के अकॉर्डिंग इसमें जूस बनाया, करेले का जूस बनाया और अपने पति को पिलाया। ये सबसे छोटा जार है। और ये क्या है? खोलने पीछे से खोल सकते हैं। सही है। तो ये था हमारा फिलिप्स का मिक्सर ग्राइंडर का अनबॉक्सिंग। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना।